अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सभी का इस्तकबाल करता हूँ फिर से एक नए ब्लॉग में। जैसा मेरे को इंस्टाग्राम पर और यूट्यूब का कमेंट सेक्शन में से कमेंट्स आ रहे थे कि और इंस्टाग्राम पे ये डीएम्स आ रहे थे कि भाई आपकी RX 100 है, आप तकरीबन कई राइड्स भी करते हैं, लेकिन हम लोगों को एकदम रॉ वीडियो ना, बगैर बैकग्राउंड म्यूज़िक, बगैर आप कुछ बोले, सिर्फ गाड़ी की आवाज़ सुना बोल के कई मेरे दोस्तों की भी रिकमेंडेशन थी। तो ये व्लॉग रहेगा उसी के ऊपर। आप लोग क्या करिए, अपने ईयरफोन्स ले लीजिए, ले लेके क्या बोलते प्लग इन कर लीजिए या फिर कनेक्ट कर लीजिए अगर ब्लूटूथ है तो। अब यहाँ से सिर्फ आप गाड़ी की आवाज़ सुनिए।